अगर आपको सर्दी खांसी जुकाम बुखार के लक्षण अपने शरीर के अंदर दिखाई दे रहे हैं और आप संकोचवश जांच नहीं करा रहे हैं कोविड की, या किसी चिकित्सक से सलाह नहीं ले रहे हैं, इस भयवश संकोचवश की कहीं आपको कोविड ना हो, तो घबराने की कतई आवश्यकता नहीं है। यूपी गवर्नमेंट ने तमाम ऐसी योजनाएं चलाई हुई हैं जिनके माध्यम से आप अपने घर बैठे टेलीफोन, स्मार्टफोन के माध्यम से, लैपटॉप के माध्यम से सारी की सारी जानकारियां अपने सिम्टम्स के अनुसार स्पेशलिस्ट डॉक्टर से ले सकते हैं। ऐसी सुविधाएं यूपी गवर्नमेंट ने स्टार्ट करी हुए हैं। इस वीडियो को बहुत ही ध्यान से देखें। इसमें उत्तर प्रदेश के अपर मुख्य सचिव स्वास्थ्य अमित मोहन प्रसाद जी पूरे प्रदेश का कोविड का डाटा भी बता रहे हैं और यह बता रहे हैं कि जैसे ई संजीवनी सेवाएं, ऐसी और भी सेवाएं हैं जिनका आप लाभ चाहें तो ले सकते हैं और घर बैठे अपना इलाज स्वयं करा सकते हैं। आइए जानते हैं क्या कुछ खास बता रहे हैं उत्तर प्रदेश के अपर मुख्य सचिव स्वास्थ्य अमित मोहन प्रसाद जी। देश की स्थिति इस प्रकार है। विगत 24 घंटों में संक्रमण के 5,571 प्रकरण सामने आए हैं। इस समय एक्टिव इन्फेक्शन के केसेस की कुल संख्या प्रदेश में 55,538 है। जो लोग संक्रमित होने के पश्चात उपचारित होकर डिस्चार्ज किए जा चुके हैं, उनकी संख्या अब 1,76,677 हो गई है। इस प्रकार लगभग 75% रिकवरी का रेट चल रहा है। संक्रमित लोगों में से 3,542 लोगों की अभी तक मृत्यु हुई है। केस फैटेलिटी रेट इस समय 1.5% है, जो कि नेशनल केस फैटेलिटी रेट से काफ़ी कम है। कल प्रदेश में पुनः एक नई ऊंचाई तक टेस्टिंग पहुंची और कल 24 घंटों में 1,49,874 सैंपल्स की जांच की गई। इस प्रकार अब तक प्रदेश में 57,76,664 सैंपल्स की जांच की जा चुकी है, जो सर्वाधिक है। अगस्त के महीने में बहुत ज़्यादा हम लोगों ने सैंपलिंग की है, लेकिन खुशी की बात यह है कि जो ओवरऑल पॉजिटिविटी रेट है वो 5% के अंदर रहा है। पूरे प्रदेश में अगस्त के महीने में हमारा पॉजिटिविटी रेट 4.6% रहा है। हालांकि कुछ ज़िले ऐसे हैं जहां की पॉजिटिविटी अधिक भी देखी गई। अगस्त के महीने में कानपुर नगर में 12.3%, गोरखपुर में 12.2%, लखनऊ में 11.5%, महाराजगंज में 9.2% और देवरिया में 8.3% की पॉजिटिविटी रेट देखी गई है। जबकि हमीरपुर में 1.3%, संभल में 1.2%, हाथरस में 1%, महोबा में 0.8% और बागपत में 0.7% की पॉजिटिविटी देखी गई है। सर्वेलेंस की कार्रवाई के अंतर्गत अब तक 82,869 इलाकों में 3,04,606 टीम दिवस के माध्यम से 2,06,25,103 घरों का सर्वेलेंस अभी तक किया गया है। इन घरों में 10,33,63,515 लोग रहते हैं। ई संजीवनी का अब प्रदेशवासी निरंतर उपयोग कर रहे हैं। आप जानते हैं कि ई संजीवनी एक प्लेटफॉर्म है जिससे आप टेलीमेडिसिन का लाभ घर बैठे उठा सकते हैं। और कल भी 1,960 लोगों ने प्रदेश में घर बैठे डॉक्टरों की राय ली। आप भी ई संजीवनी के पोर्टल पर जा कर के, अगर आपके पास स्मार्टफोन है या आपके पास इंटरनेट कनेक्शन और कंप्यूटर है, तो आप भी इसका लाभ उठा सकते हैं। अब तक प्रदेश में 53,666 लोग ई संजीवनी के माध्यम से टेलीमेडिसिन का लाभ उठा चुके हैं। जो कुल 55,538 एक्टिव केसेस हैं, उनमें से
28,270 इस समय होम आइसोलेशन में हैं, अर्थात 50% के करीब लोग होम आइसोलेशन के विकल्प को चुन रहे हैं, उसका लाभ उठा रहे हैं। अब तक 1,04,593 लोग होम आइसोलेशन में जा चुके हैं और इनमें से 76,323 लोगों का होम आइसोलेशन का पीरियड समाप्त हो चुका है, इनकी अवधि समाप्त हो चुकी है, ये डिस्चार्ज हो चुके, जो कि 44.36% होता है। अगर हम कंपेयर करें जुलाई और अगस्त में किस प्रकार से जब अनलॉक शुरू हुआ, अनलॉक तो जून में ही प्रारंभ हो गया था, लेकिन जुलाई और अगस्त में बहुत ज़्यादा गतिविधियां खुल गई थी। तो जुलाई के महीने में प्रदेश में कुल 64,992 नए प्रकरण आए थे, नए केसेस आए थे जुलाई के महीने में, और एक्टिव केसेस में 29,328 का नंबर बढ़ा था। तो 64,992 का टोटल नंबर आया था जुलाई के महीने में, और उसमें से 29,328 लोग एक्टिव केसेस एक्टिव इन्फेक्शन केस रहा था, बाकी के रोग मुक्त होकर डिस्चार्ज हो गए थे। अगर हम अगस्त के महीने को देखते हैं तो अगस्त के महीने में 1,46,709 केसेस टोटल संक्रमण के सामने आए हैं, लेकिन जो एडिशन हुआ है एक्टिव इन्फेक्शन के केस में वो केवल 19,501 हुआ है। तो इस प्रकार से हम देख रहे हैं कि बहुत तेज़ी से लोग रिकवर हो रहे हैं और उपचारित होकर के अपने घर जा रहे हैं। जो बार बार हम लोगों ने आपसे अनुरोध किया इससे बचाव के तरीकों के बारे में कि आप अपने मुंह और नाक को ढक कर रखिए सार्वजनिक स्थलों पर, और लोगों से 2 गज की दूरी बनाइए, और हाथ को अपने बार बार धोते रहिए। उसका फ़ायदा न केवल जो कोविड-19 का संक्रमण है उसके नियंत्रण में मिल रहा है, बल्कि उसका फ़ायदा हमको लगातार जो दूसरे वेक्टर बोर्न डिजीज़ या और जो दूसरे इन्फेक्शस डिजीज़ हैं उसमें भी देखने को मिल रहा है। जो रास्ता संक्रमण का कोविड-19 का है वही माध्यम लगभग संक्रमण का H1N1 का है, जिसको हम स्वाइन फ्लू भी कहते हैं, H1N1 का। H1N1 के केसेस पिछली जुलाई में 2019 में प्रदेश में 4 केस रिकॉर्ड किए गए थे। इस वर्ष जुलाई में एक भी केस रिकॉर्डेड नहीं है। अगस्त के महीने में पिछले वर्ष H1N1 के 9 केस रिकॉर्ड किए गए थे। इस वर्ष अगस्त के महीने में एक भी केस रिकॉर्डेड नहीं है। तो ये जो मुंह और नाक ढकने की बात है और दूरी बनाने की बात है, इससे न केवल कोविड में बल्कि दूसरी बीमारियों में भी लाभ मिल रहा है। जो बच्चों में डायरिया डिसेंट्री होती है, डायरिया के पिछले वर्ष जुलाई में जो आउटब्रेक के केसेस थे, जो रिकॉर्डेड आउटब्रेक के केसेस थे, वो 489। जुलाई के महीने में जब बारिश वगैरह होती है तो ये डायरिया डिसेंट्री के केसेस काफ़ी आउटब्रेक रिकॉर्ड होते हैं। पिछले वर्ष 489 रिकॉर्डेड केसेस थे। इस वर्ष हमारे सामने एक भी आउटब्रेक का रिकॉर्डेड केस नहीं आया। इसी प्रकार से अगस्त के महीने में डायरिया के 132 आउटब्रेक के रिकॉर्डेड केसेस थे। इस वर्ष एक भी आउटब्रेक का रिकॉर्डेड केस नहीं आया है। ये हैंड वॉशिंग का इसमें बहुत बड़ा हाथ है, और जो स्वच्छता की मुहिम चली है, जो हर शनिवार रविवार में व्यापक सफाई होती है, व्यापक सैनिटाइजेशन किया जाता है, व्यापक फॉगिंग की जाती है, और बार बार जो आप लोग साबुन पानी से अपने हाथ को धो रहे हैं, अपने बच्चों के हाथ को साफ कर रहे हैं, उसका ये परिणाम है कि बाकी बीमारियों में भी बहुत ज़्यादा कमी देखने को मिल रही है। अगर हम कालाजार की बात करें तो पिछले वर्ष जुलाई में 22 केस कालाजार के रिकॉर्ड हुए थे प्रदेश में। इस वर्ष
जुलाई के महीने में कालाजार का एक भी केस रिकॉर्डेड नहीं है। इसी प्रकार से अगस्त के महीने में पिछले वर्ष कालाजार के 11 केस रिकॉर्ड किए गए थे। इस वर्ष कालाजार का एक भी केस रिकॉर्ड नहीं किया गया है। तो जो आप सावधानी बरत रहे हैं कोविड-19 से, कोरोना वायरस से बचने के लिए, बार बार अपने हाथ को आप साबुन पानी से धो रहे हैं, आप अपने मुंह और नाक को मास्क से, रुमाल से, गमछे से, दुपट्टे से ढक कर रख रहे हैं और लोगों से जो 2 गज की दूरी बना रहे हैं, उसका लाभ जो बाकी के जो इन्फेक्शस डिजीज़ हैं, चाहे वेक्टर बोर्न हो, चाहे पर्सन टू पर्सन ट्रांसमिशन हो, उन सब में देखने में मिल रहा है। और उससे प्रदेश में जो रुग्णता है लोगों की, जो बीमारियां होती हैं, उसमें कमी आई है। तो ये एक अच्छी आदत डेवलप हो रही है समाज में हाथ धोने की, क्योंकि इससे हैंड वॉशिंग से जो डायरिया डिसेंट्री होती है उसकी संख्या आपने देखा बहुत ज़्यादा घट गई है। और डायरिया डिसेंट्री से बचने के लिए हमेशा यही बताया भी जाता है कि बिहेवियर चेंज में हैंड वॉशिंग को सामने लाइए। तो ये जो पूरा जो अभियान चला है, जागरूकता का एक अभियान चला है, जो जन जागरण हुआ है, लोगों में जो मुहिम एक है कोरोना से बचने के लिए, उसके लाभ, उसके फ़ायदे हम और बीमारियों में भी लगातार देख रहे हैं। तो इसी प्रकार से आप जो अच्छी हैबिट्स हैं इसको बनाए रखें, अपने मुंह और नाक को सार्वजनिक स्थलों में ढक कर रखें, हाथ को बार बार धोते रहें और लोगों से 2 गज की दूरी बनाएं। कोरोना के संक्रमण से तो बचेंगे ही, साथ ही आपके और आपके परिवारजन बहुत सारी अन्य बीमारियों से भी बचे रहेंगे। अंत में अपने बुजुर्गों को, गर्भवती महिलाओं को, छोटे बच्चों को और जो पहले से बीमार व्यक्ति हैं उनको संक्रमण से बचाए रखिए। और जो लोग इस प्रकार से पहले से किसी बीमारी से ग्रस्त हैं उनको अनावश्यक बाहर निकलना नहीं चाहिए। अपना आप ध्यान रखिए और जब बहुत ज़रूरी हो तभी बाहर जाइए। अगर डॉक्टर की सलाह भी लेनी हो तो ई-संजीवनी प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करिए, घर बैठे डॉक्टर की सलाह लीजिए। सावधान रहिए, सतर्क रहिए, संक्रमण से बचे रहिए, स्वस्थ रहिए और प्रसन्न रहिए।